والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ذمہ داران ائمہ یوتھین اور میرے قابل احترام بزرگوں اور نوجوان، ایک نہایت ہی اہم ترین موضوع پر خطاب کرنے کے لیے مجھے کہا گیا، وہ ہے توہین رسالت کیوں اور رد عمل کیسے. توہین رسالت جس طرح سے کیا جا رہا ہے وہ آپ کے سامنے. مختصر تاریخ یہ ہے کہ مصر سے ایک صاحب امریکہ گئے، عیسائی صاحب، اور وہاں انہوں نے 100 یہودیوں کے ساتھ مل کر کچھ پیسے جمع کیے اور ایک فلم تیار کیا جس کا نام ہے انوسنس آف مسلمس، اور جس کو نشر کیا گیا وہ آپ کے سامنے، جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایسی شخصیت کے ساتھ طریقے سے پیش کیا گیا جو صنفی حوث رکھنے والا، اور اسی طرح سے جو تشدد پسند ہو، جو ظالم ہو، اس طرح کی شخصیت کی حیثیت سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا گیا. یہ پہلی کوشش نہیں ہے. پچھلے دنوں میں خاص طور سے مغربی دنیا میں بہت ساری لوگوں نے اس طرح کی کوششیں کی ہیں اور بہت سارے لوگوں سے اس طرح کی کوششیں کروائی گئی. مثلاً اس سے پہلے بھارت نژاد برطانوی باشندہ سلمان رشدی سے ایک کتاب لکھوایا گیا تھا جس کو پینگوئن پبلیکیشن کے ذریعے سے پبلش کیا گیا تھا، جس کا نام تھا ستانک ورسس، اور اس میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی گئی. اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ فرانس میں بھی اسی طرح کا واقعہ پیش آیا، جس کی وجہ سے فرانس کے حکومت نے یہ اعلان کیا کہ ہم نے ہمارے 20 ممالک میں اپنے سفارت کاروں کو کئی دنوں تک بند رکھنے کا حکم دیا. اور اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ 2005 میں جلان پوسٹر نامی ایک جریدے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف کارٹون ڈنمارک میں چھاپے گئے تھے، اور ان تمام میں ایک چیز آپ کو کامن جو نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تشدد پسند کی حیثیت سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنسی حوث رکھنے والے شخصیت کی حیثیت سے، ظالم کی حیثیت سے وہ پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان تمام میں آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی علم نہیں ہے، کوئی فلسفہ نہیں ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، کوئی دلائل نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد شر پسندی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے، مسلمانوں کو ورغلانے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اور اس کو بڑی بڑی حکومتیں دنیا کی یہ کہہ کر اس کو برداشت کرتی ہیں کہ یہ آزاد یہ رائے ہے، ہم اس کو کچھ نہیں کر سکتے. آزاد یہ رائے سے مراد یہ ہے کہ برملا کسی رائے کی اظہار کرنا، جس کا جو ہے قرآن مجید میں اس کی اجازت ہے اور اسلام بھی اس کی اجازت دیتا ہے. لا یحبون اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں جس کے ذریعے سے برملا اظہار خیال کیا خیال کی اجازت قرآن مجید کے ذریعے سے دیا گیا ہے، حدیثوں میں بھی دیا گیا ہے، یعنی ایک ایسے خیال کو جو نئی بات ہو یا کوئی مخالف رائے ہو اس کو لوگوں کے سامنے برملا اس کا اظہار کرے، اس کو کہتے ہیں فریڈم آف اسپیچ یا آزادی رائے. اس میں اور بلاسفیمی یا توہین رسالت یا توہین مذہب میں بہت بڑا فرق ہے. توہین مذہب سے مراد یہ ہے یا توہین رسالت سے مراد یہ ہے کہ ایک محترم شخصیت جس کو تمام لوگ محترم جانتے ہیں اس کو کم سب کے سامنے اس کی توہین کریں اور بیجا توہین کریں. مثلاً توہین سے مراد یہ ہے کہ محترم کوئی دنیا کی بہت ساری شخصیتیں ہو سکتی ہیں، اس شخصیت کے تعلق سے یا ان کے ماں کے تعلق سے ایسی بات کہیں کہ وہ قہبہ گر ہیں اور وہ صرف ہی جو ہے جنسی حوث رکھنے والے ہیں اور ان کی تصویر نہایت ہی گھٹیا انداز میں لوگوں کے سامنے رکھا جائے، یہ کبھی آزادی رائے اس کے نام نہیں ہے، بلکہ یہ ہے توہین رسالت یا توہین مذہب، جس کو بلاسفمی اور موکری وغیرہ وغیرہ کہا جاتا ہے انگریزی. یہ یقیناً قابل قبول نہیں ہے، اور اس کے خلاف دنیا بھر میں قوانین ہیں
और इस कवानीन का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इसीलिए आप देखते हैं कि बहुत सारे गैर मुस्लिम हुकूमतों ने भी ऐसे किताबों पर पाबंदी लगाई। मसलन हिंदुस्तान की हुकूमत है, सलमान रुश्दी की किताब जैसे ही आई हिंदुस्तान में पाबंदी लगी, और इसी तरह से बहुत सारी पाबंदियाँ बहुत सारे मुल्कों में लगी हैं, गैर मुस्लिम मुल्कों में। तो इस ये ब्लास्फेमी है, तौहीन रिसालत और तौहीन मजहब है, इसको कभी कबूल नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन मसला ये भी है कि आखिर ये क्यों करते हैं, मुसलमानों के खिलाफ या इस्लाम के खिलाफ या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इस तरह की तौहीन की कोशिशें क्यों होती हैं, ये भी हमें देखने की ज़रूरत है। इसकी एक वजह यह है कि मुसलमानों के पास कुछ ताकतें ऐसी हैं जो किसी गैर मुस्लिमों ताकतों के पास नहीं है, गैर मुस्लिम कौमों के पास नहीं है, और इन ताकतों को वो दलाइल की बुनियाद पर ख़त्म नहीं कर सकते, इन ताकतों को वो किसी और जरिए से ख़त्म नहीं कर सकते। तो इसीलिए वो तौहीन के ज़रिए से, तौहीन मोहम्मदी के ज़रिए से, तौहीन रिसालत के ज़रिए से मुसलमानों के जज्बात को उतारना चाहते हैं और वरगलाना चाहते हैं। वो ताकतें में सबसे एक ताकत ये है कि सिर्फ मुसलमानों के पास आज किताबुल्लाह है, अल्लाह तबारक व तआला की किताब और हिदायतनामा सही सलामत अंदाज में हमारे पास मौजूद है। जबकि किसी दूसरों के पास, आप देखिए कि सबसे कुरान से पहले जो किताब नाज़िल हुई वो बाइबल, और बाइबल अरमेइक ज़बान में ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों तक पहुँचा है, लेकिन आप देखते हैं कि उसके मुख्तलिफ वर्षन साथ मौजूद, सौों से वर्षन, और हर वर्षन वाले ये कहते हैं कि दूसरा वर्षन जो है वो मनगढ़ंत है। और प्रोटेस्टेंट्स ने बुक ऑफ अपोक्रिफास जो 18 किताबें हैं, 18 बाब हैं, उसको फेंक दिया और कहा कि ये मनगढ़ंत बातें हैं। तो इस तरह से आप देखते हैं कि किसी के पास भी कोई मुस्तनद किताब मौजूद नहीं है, और अगर मुस्तनद किताब और हिदायतनामा मौजूद है तो मुसलमानों के पास है, और उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता, इसलिए कि वो सिर्फ किताब की शक्ल में मौजूद नहीं है बल्कि लोगों के दिलों में जो है महफूज है। और इस तरह से कुरान मजीद को कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला का वादा है कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने ही इस जिक्र को नाज़िल फरमाया इस कुरान मजीद को, और हम ही इसके मुहाफिज़ हैं, इसलिए कुरान मजीद को कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता। और जब तक कुरान मजीद मुसलमानों के पास है वो मुसलमानों को सही रहनुमाई करता रहेगा, और मुसलमान हिदायत से जो है हिदायत से नाबलग नहीं हो सकते। तो इसलिए ये भी एक ताकत है जिसको ख़त्म करने की वो कोशिश करते हैं, लेकिन ख़त्म नहीं किया जा सकता, ये एक वजह है। इसकी वजह से लोग तौहीन के ज़रिए से इस ताकत का मुकाबला करना चाहते हैं। दूसरी ताकत जो मुसलमानों के पास है वो है इस्लामी शरीयत। शरीयत भी किसी के पास नहीं, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीयत अता फरमा दिया गया था, इससे पहले जितने भी शरीयत अता फरमा दी गई थी वो भी आज मौजूद नहीं है। मसलन मूसा अलैहिस्सलाम को 10 कमांडमेंट्स 10 अहकाम दिए गए थे, और ईसा अलैहिस्सलाम को कोई शरीयत नहीं अता फरमाया गया, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम को जो शरीयत अता फरमाया गया उसी के लिबास के लिए ईसा अलैहिस्सलाम को महबूस किया गया। लेकिन ये तमाम शरीयतें आज मौजूद नहीं, जबकि इस्लाम में आप देखते हैं कि शरीयत मौजूद है, और तमाम कवानीन आज भी आप देखिए कि इस्लाम में आपको निकाह के कवानीन हैं, मीरास के कवानीन हैं, और दुनिया के तमाम उमूर के ताल्लुक से कवानीन और आदाब, छोटे छोटे बातों के ताल्लुक से भी निहायत ही तफसीली कवानीन और तफसीली आदाब इस्लाम में मौजूद है, दूसरे किसी मजहब में मौजूद नहीं। ये भी एक वजह है जिसकी वो मुकाबला नहीं कर सकते, जिसकी वजह से वो तौहीन के ज़रिए से मुसलमानों की जज्बात को उबारना चाहते हैं। और तीसरी ताकत जो मुसलमानों के पास है ये है कि इस्लाम के अंदर एक कशिश मौजूद है। इस्लाम जैसा कि अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने एक कशिश, कुदरत ने लचक दी है, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, उतना ही ये उभरेगा जितना कि दबाव है। आप देखते हैं कि इस्लाम को दबाने की हमेशा कोशिशें होती रहीं, लेकिन हमेशा इस्लाम उभरता रहा। आज देखिए कि रशिया में इस्लाम को ख़त्म करने की बहुत सारी कोशिशें की गई, लेकिन ईद के नमाजों में आप इंटरनेट में तस्वीरों को देखने की कोशिश करें, लाखों की तादाद में रशिया में लोग मुसलमान ईद की नमाज पढ़ते हैं। अभी तौहीन रिसालत के खिलाफ टर्की में जो मुजाहरा हुआ उसमें लाखों लोग शहीद हैं,
आप देखिए कि टर्की में इस्लाम को ख़त्म करने के लिए, अरबी ज़बान को ख़त्म करने के लिए और तमाम इस्लामी सकाफत को ख़त्म करने के लिए कोशिशें की गई, लेकिन आप देखिए कि टर्की में, तुर्की में किस तरह से इस्लाम आगे बढ़ रहा है और लोग किस तरह से जो है इस्लाम की तरफ पलट रहे हैं और इस्लामी जज्बात उनके अंदर और इस्लामी किरदार उनके अंदर बेदार हो रहा है। तो ये जज्बा मुसलमानों के अंदर मौजूद है कि इस्लाम को कब भी कुचल, जब भी कुचलने की कोशिश करते हैं वो कुचल नहीं सकते, ख़त्म करने की कोशिश करते हैं ख़त्म नहीं होता बल्कि इस्लाम उभर कर रहता है, ये इस्लाम के अंदर मौजूद है। चौथी बात ये है कि इस्लाम दीन की तरफ लोग सबसे ज़्यादा आजमाए हो रहे हैं, सबसे ज़्यादा अगर किसी मजहब को कबूल कर रहे हैं तो वो इस्लाम की तरफ आ रहे हैं। आप देखिए कि कबूलियत इस्लाम की जितनी तादाद है उतनी किसी और मजहब के तालुक से आज दुनिया में सबसे ज़्यादा जिस मजहब के तशहीर के लिए कोशिशें की जा रही हैं वो है ईसाइत। ईसाइत के तशहीर के लिए तमाम तर कोशिशें की जा रही हैं, कोई हॉस्पिटल बना रहा है, कोई तालीमी इदारे बना रहे हैं, कोई जो है खिदमत खल्क के काम कर रहे हैं और जो है हमा वक्ती उनके मुरब्बी और हमा वक्ती उनके दाई दुनिया भर में काम कर रहे हैं और उसके लिए बिलियन में नहीं बल्कि कई बिलियनों में पैसे खर्च किए जा रहे हैं। इसके बावजूद मुसलमानों के अंदर इतना मुनज़्ज़म अंदाज में दावत को पेश करने का कोई काम नहीं है और मुनज़्ज़म अंदाज में दावत को पेश करने का कोई नज़्म नहीं है। इसके बावजूद भी दुनिया में सबसे ज़्यादा जिस मजहब की तरफ लोग आ रहे हैं वो है इस्लाम। आज आप मगरिब की तारीख भी देखें, खासतौर से मगरिब इस्लाम की तौहीन के लिए और इस्लाम को तशद्दुद पसंद की हैसियत से पेश करने की कोशिश इसलिए भी करता है कि मगरिब की तारीख आप देखेंगे तो पिछले 50 साल में इस्लाम की जो तरक्की मगरिबी दुनिया में हुई है वो 200% से ज़्यादा है। हर जगह आप देखते हैं कि मस्जिदें हैं और इसीलिए मीनारों पर पाबंदी और इसीलिए निकाब पर पाबंदी या हिजाब पर पाबंदी, इस तरह की बातें मगरिबी दुनिया में इस तरह की बातें कही जा रही हैं इसलिए कि मगरिबी दुनिया में इस्लाम की तरक्की पिछले 50 साल में 200% से ज़्यादा हुई है और कसीर तादाद में मगरिबी दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियतों ने इस्लाम कबूल किया है। अभी जो है टोनी ब्लेयर की साली ने इस्लाम कबूल किया और इसी तरह से पॉप की दुनिया की मशहूर शख्सियत कैट स्टीवन ने इस्लाम कबूल किया और यूसुफ इस्लाम बन गए। कीथ गिलमोर हैं जो जो है एक अच्छे साइंसदान थे, उन्होंने इस्लाम कबूल किया और एक मॉरिस बुके एक साइंसदान थे, उन्होंने इस्लाम कबूल किया। आप इस तरह से मगरबी दुनिया में कई ऐसी शख्सियतों को गिनवा सकते हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और इस्लाम की तरफ मायल हो रहे हैं। और एक पांचवी ताकत मुसलमानों की ये है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और किरदार, क्योंकि इंसान आमतौर पर जो मुतासिर होते हैं सबसे ज़्यादा वो किताबों से नहीं बल्कि शख्सियतों से मुतासिर होते हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला किताबों के साथ सहीफों के साथ पैगंबर रवाना फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ कुरान ही नाज़िल नहीं फरमाया बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके साथ पैगंबर नाज़िल फरमाया और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से माइकल हर्ट नामी एक शख्स का ख्याल ये है। माइकल हर्ट एक मगरबी शख्स है जिसने कभी इस्लाम कबूल नहीं किया लेकिन उसने एक किताब लिखी है द 100 हाईली इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ द वर्ल्ड, यानी 100 निहायत ही ज़्यादा तासीरपूर्ण शख्सियतों की एक फहरिस्त उसने जमा की। उसमें दर्जे उला पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो कहता है कि सबसे ज़्यादा जिन्होंने असरात मुरतब किया है पूरे इंसानी माशरे में उसमें सर फहरिस्त उसके करीब भी कोई नहीं आ सकते वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। असरात से मुराद मजहबी असर ये होना ज़रूरी नहीं है, हर तरह के असरात को उसने जो है अपने पूरे मुताले में उसने किसी तरह का असर भी लोगों ने डाला है तो उसको उसने मनहूज रखा। इसके बावजूद वो कहता है कि सबसे ज़्यादा इंसानी ज़िंदगी पर किसी ने असर डाला है तो वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरे नंबर पर सर आइज़ैक न्यूटन आते हैं। आप तारीख में देखें सर आइज़ैक न्यूटन 17वीं सदी में आए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7वीं सदी में पैदा हुए। 7वीं सदी से लेकर 17वीं सदी तक कोई ऐसी शख्सियत नहीं है माइकल हार्ट के मुताबिक जिन्होंने इतने असरात मुरतब किए। और तीसरे नंबर पर ईसा अलैहिस्सलाम का नाम उसने लिखा है। तो इस तरह से आप मालूम होता है इससे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में ऐसी तासीर है कि इंसान उससे मुतासिर होते चले जाते हैं। और एक गैर मुस्लिम भी अगर इस्लाम तारीख का मुताला करते हैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के या सीरत के तारीख का मुताला करते हैं तो उन्हें मालूम पड़ता है कि सीरत की तारीख के अंदर कैसी तासीर है। मसलन आप देखिए कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7वीं सदी में जब मक्के में पैदा हुए तो उस वक्त दुनिया में दो बड़ी ममलिकतें थी,
एक है ममलिकत फारस और दूसरा है जो है ममलिकत रोमा या सल्तनत रोमा और सल्तनत फारस, ये दो सल्तनतें थी और ये दो सुपर पावर कहलाते थे उस वक्त, और इन दोनों के दरमियान अरब का इलाका था और अरब के इलाके में आप देखिए कि रेगिस्तान ही रेगिस्तान, और वहाँ पर ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं थे और वसायल नहीं थे, इसीलिए उस इलाके को फतह करने के ताल्लुक से किसी ने नहीं सोचा, ना ही सल्तनत रोमा ने उस इलाके को फतह करने की बात कही थी और ना ही सल्तनत फारस ने, इसलिए कि ज़रूरत नहीं थी उस इलाके को फतह करने के लिए, वहाँ है भी क्या, रेगिस्तान है और कुछ अनपढ़ लोग हैं, कुछ ऊंट हैं और वसायल भी कुछ भी नहीं है आज की तरह, आज वसायल तो काफ़ी हैं, देव का ज़खीरा है, लेकिन उस ज़माने में 7वीं सदी में कुछ भी नहीं था। एक ऐसे इलाके में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे, और उसके बाद जो है पहले वालिद से महरूम हुए, फिर वालदा से महरूम हुए, चचा से महरूम हुए, दादा से महरूम हुए, इस तरह से आप देखिए कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तदाई ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियाँ थी, और जब 40 साल तक पहुँचे उस वक्त तक ये आम लोगों की तरह आप जीते रहे, यकीनन आपकी बड़ी मकबूलियत थी उस माशरे में, आपको अमीन कहा जाता था, आपको सादिक कहा जाता था और आपकी शख्सियत का बहुत ही एहतराम था, लेकिन आपने कोई अजीम कारनामा अंजाम नहीं दिया था नबूवत तक, जब तक आपको नबी ने बनाया गया, और आपने शादी भी की तो 25 साल की उम्र में एक बेवा से जो 15 साल बड़ी थी, 40 साल की थी, आपने शादी किया, और उसके बाद 50 साल तक आपने किसी से शादी नहीं की, नबूवत के बाद आप जब 50 साल के पहुंचे उसके बाद आपकी शादियां की हैं, और शादियों के लिए वजूहात तो, लेकिन जिस तरह से लोग सिर्फ़ी हवस के ताल्लुक से बात करते हैं वो तमाम चीज़ें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का ज़रा भी मुताला करते हैं तो लोगों को मालूम पड़ता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी किस तरह से की है और कब की है, और दूसरी शादियाँ आपकी अक़्द-ए-थानी और उसके बाद दूसरी शादियाँ कब हुई हैं इसका मुताला करें तो मालूम पड़ता है। और आप देखिए कि 40 साल से लेकर 63 साल तक, उन 23 सालों में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब की सरज़मीं बदल दी, जिसको मौलाना अली ने पेश फरमाया कि उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, वो बिजली का कड़का था या सौते हादी, अरब की जमीन इसने सारी हिला दी, पूरे अरब की जमीन बदल गई। आप देखिए कि 50 साल के अंदर मुसलमान कहाँ से कहाँ तक पहुँचे इस्लाम के आगाज के बाद, और 100 साल के अंदर कहाँ से कहाँ पहुँचे, और 10वीं सदी में मुसलमान सुपर पावर बन गए, और उस वक्त का जो सुपर पावर था ईरान और रोमा पर्शियन और रोमन एम्पायर, ये दोनों मुसलमानों के ताबे। आज भी आप देखिए कि रोमन एम्पायर के जो 3 बड़े बड़े जो बड़े सदर मुकाम थे, एक था कॉन्स्टेंटिनोपल जिसको आज इस्तांबुल कहा जाता है, दूसरा था बगदाद और तीसरा था डमास्कस, ये तीनों आज भी मुसलमानों के पास। तो इस तरह से मुसलमानों ने इन तमाम ममलिकतों को फतह किया और इस्लाम एक ताकत बनकर उभर गई, और ये ताकत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की तासीर है जिसमें हमें जो नज़र आती है। तो ये एक अहम ताकत है जिसको वो ख़त्म करना चाहते हैं, और ख़त्म करने के लिए उनके पास है ही क्या, कुछ भी नहीं, ना दलायल है, ना कोई दूसरी शख्सियत को पेश कर सकते हैं, ना कोई इल्म है, ना कोई फलसफा है, तो इसलिए उनको ये खिराक लेनी पड़ती है, वो ये है कि कोई मलऊन शख्सियतें इंतखाब करते हैं, मसलन ये जो शख्सियतें जिन्होंने फिल्म निकाला है, ना उनका सही नाम है, ना उनकी कोई हैसियत है, ना ही उनकी कोई अमेरिकन शहरियत है, ऐसे शख्सियतों को उभारा गया, उनको कुछ पैसे दिए गए, उनके ज़रिए से नहायत ही मलऊन कस्म का फिल्म तैयार किया गया और उसको इंटरनेट के ज़रिए से यूट्यूब के ज़रिए से तशहीर करने की कोशिश की गई, तो ये नहायत ही मज़मूम और हकीर तरीन कोशिशें हैं जो ये करते हैं। और इसकी सज़ा क्या है इस्लाम में, ये भी देखने की ज़रूरत है। इस्लाम में तौहीन रिसालत की सज़ा कतल है, तौहीन रिसालत जिसने तौहीन की है उसको कतल किया जाना है इस्लामी शरीयत के मुताबिक, और कुरान सुन्नत का मुताला करते हैं तो तौहीन रिसालत की सज़ा कतल है। कतल से मुराद किसी जो है बेगुनाह इंसान के कतल नहीं, बल्कि जिसने तौहीन किया है उसको कतल किया जाना है, इसलिए कि तौहीन फितना है, और अल फितना तो अशद्द मिन कतल, फितना कतल से बहुत ज़्यादा बड़ा, क्योंकि एक फितने को आप कतल को ख़त्म नहीं करते तो उससे बहुत सारे लोगों जो है बहुत बड़ा फितना मचने का इम्कान। मसलन आप इसी फितने को ले लीजिए, इसी फितने को इब्तदाई ज़माने में ही या उसकी इब्तदा जब से हुई थी उसी वक्त ख़त्म करने की कोशिश करते, उसी वक्त उस शख्स को गिरफ्तार करते या उस शख्स पर कोई मुकदमा दायर करते या उसको कतल कर देते तो इसका कुछ भी नतीजा नहीं निकल सकता। लेकिन लोगों ने वो नहीं किया, जिस शख्स ने ये काम किया उसको उन्होंने आज़ाद छोड़ा और कहा कि ये आज़ाद ये राय है,
उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा ये हुआ कि आप देखिए कि अफगानिस्तान में जो हमला हुआ है, अमेरिका की तारीख में एक ही दिन में इतना बड़ा नुकसान बहुत कम हुआ, यानी उनके बड़े जंगी 8 तैयारे ख़त्म कर दिए गए, तबाह बर्बाद कर दिए गए, इतने लोग मारे गए, सफ़ीर को कत्ल कर दिया गया, ये तमाम। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सब जिन्होंने भी किया है अच्छा काम किया है, जिन्होंने भी किया है इस्लामी शरीयत के मुताबिक किया है, ये नहीं कह रहा, बल्कि ये फितने को उसकी जड़ में ही काटने की कोशिश नहीं करते हैं तो कितना बड़ा फितना उससे होता है, कितनी बड़ी तबाही उससे होती है। इसीलिए इस्लाम कहता है कि फितने को इब्तदा में ही खत्म करो, क्योंकि अब फितना तो अशद्द मिन अल-क़त्ल, फितना जो है कत्ल से बढ़कर है, कत्ल से बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो इसलिए आपको तौहीन रिसालत वाले फितने का कोई भी उसका आगाज़ करते हैं तो उसको इब्तदा में ही ख़त्म करने की ज़रूरत है, और उसके उसको तौहीन रिसालत जो करेगा उसकी सज़ा कत्ल है। ये इस्लाम जो है, इस्लाम इसको कत्ल ही की सज़ा को इस्लाम जो है इस्लाम हुक्म देता है कि उसको कत्ल का सज़ा दें। और इसी तरह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इज़्ज़त और शर्फ या नामों से रिसालत इसको उर्दू में कहते हैं, और नामों से रिसालत की हिफाजत का इंतजाम अल्लाह तबारक व तआला तीन ज़राए से करता है। ये अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि मैं खुद नामों से रिसालत का मुहाफिज़ हूँ, और दूसरा अल्लाह तबारक व तआला मिल्लत इस्लामिया के ज़रिए से भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और शर्फ की हिफाजत करता है, और तीसरी बात यह है कि इस्लामी हुकूमत और इस्लामी शरीयत के ज़रिए से भी अल्लाह तबारक व तआला नामों से रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ का इंतज़ाम फरमाता है। मसलन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ईन, इस्तेहज़ा करने वालों के लिए मैं खुद काफ़ी हूँ। और अल्लाह तबारक व तआला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे कैसे तौहीन से किन किन मौक़ों पर बचाया आप तारीख में जानते हैं। मसलन आप हिजरत करके जा रहे थे, गारे सौर में थे, और आपको ढूंढते हुए खोजी गारे सौर तक पहुँच गए, गारे सौर के दहाने पहुँच गए थे, और उनके पैरों के उनके कदमों की आवाज़ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला जो रफ़ीक़ सफ़र थे उन्होंने सुना कि हत्तों की आवाज़ें आ रही हैं, और उन्होंने देखा कि अगर वो छांक भी लेते तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पा लेते, लेकिन और वो हुज़ूर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला के आंखों से आंसू आ गए, इसलिए कि अगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरफ़्तार कर लेते तो फिर तौहीन रिसालत का क्या हाल होता। और इसका जिक्र आपने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तहज़न इन्नल्लाह माना, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह हमारे साथ। और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कुरान मजीद में, वो अय्यदहुम जुनूदिल लम तरौहा, अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे ऐसे फौज से तुम्हारी मदद की जिसको तुम देख नहीं सकते थे। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरह का इंतज़ाम फरमाया, और तौहीन रिसालत से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप अल्लाह तबारक व तआला ने खुद बचाया, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि इन्ना सफ़ैना कल मुस्तहज़ईन, तौहीन करने वालों और इस्तहज़ा करने वालों के लिए मैं खुद काफ़ी हूँ। और इसी तरह से आप देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने तौहीन रिसालत करने वालों का क्या हशर किया। मसलन इब्तदा में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आख़िरत के पैगाम को पेश करने के लिए गुहे सफ़ा पर पहुँचे और कहा कि या सबाहा, हाँ ये सुबह की आफत, लोग जमा हुए तो आपने आख़िरत के पैगाम को लोगों के सामने रखा। तो उस वक्त अबू लहब ने कहा कि तब्बल लक अली हाज़ा जमा करना, तबाह हो बर्बाद हो जाए तो इसीलिए तो हम लोगों को जमा किया था सुबह। तो इस तरह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्सा भी उसने की, लेकिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्तदाई तौर था, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं कहा, लेकिन आप देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाज़िल फरमाई, तब्बत यदा अबी लहब व तब, नामुराद हो गए अबू लहब और उसके दोनों हाथ मिट्टी में मिल गए। और किस तरह से वो ख़त्म हुआ, और जब ये आयतें जब नाजिल हो रही थी तो अबू लहब से जा, और अबू लहब को वो हशर नहीं मुझ देखता, अगर अबू लहब जिस हशर से उसको गुजरना पड़ा तो कुरान को लोग झुटला सकते थे, क्योंकि एक तरह की पेशन गोई, अबू लहब जिंदा था और अबू लहब नाज कर रहा था और अबू लहब राज कर रहा था, उस वक्त ये आयतें नाजिल हुई जिसमें फरमाया गया कि तब्बत यदा अबी लहब मुतद, नामुराद हो गया अबू लहब और उसके दोनों हाथ मिट्टी में मिल गए। लेकिन तारीख की आंखों ने देखा कि अबू लहब को ऐसी बीमारी लगी कि उसके घर वालों ने उसको फेंक दिया, और मालूम भी नहीं हो सका कि कब वो इंतकाल कर गया। और जब बदबू आने लगी और लोग एतराज़ करने लगे तो फिर उसको नौकरों के ज़रिए से घसीट कर एक गड्ढे में डाल दिया गया। तो इस तरह से अबू लहब नामुराद हुआ, और उसका क्या हशर हुआ आप देख सकते हैं। और किसने किया, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि इस्तेहज़ा करने वालों के लिए मैं खुद काफ़ी हूँ। और अबू लहब का बेटा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामाद था,
और उसने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादी को तलाक दी, और ये एक मरतबा उसने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर से ही सही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुंह करके उसने थूका। थूक तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं पड़ी, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमतौर पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदुआ नहीं देते थे, लेकिन उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदुआ दी और कहा कि अल्लाह तबारक व तआला तेरे शेरों में से या तेरे कुत्तों में से किसी कुत्ते को उसको मुसल्लत फरमा दे। अबू लहब ने ये बात सुनी तो उसने कहा कि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बद्दुआ से डर लगती है, और वो काफिले के साथ जाने वाले थे शाम में, तो अबू लहब ने कहा कि मेरे बेटे की खास तौर पर हिफाजत करना, इसलिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बद्दुआ से मुझे वो काफ़ी डर लगता है। और वो जब काफिले में जा रहे थे, रात में एक जगह पड़ाव डालने का मौका मिला, तो लोगों ने काफ़ी अहतमाम किया कि वो महफूज रहे, उसको दरमियान में सुलाया गया, और आप बहुत सारे लोग उसके आप अतराफ में सोए हुए थे और सामान वगैरह रखा गया था, लेकिन रात में एक शेर नमदार हुआ और उसको चीर फाड़ कर हलाक कर दिया। तो इस तरह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदुआ उसको लगी। तो इस तरह से तौहीन रिसालत जो करते हैं उनको सही सजा देने के लिए अल्लाह ही काफ़ी। और इसी तरह से कुरान मजीद में एक आयत है जिसमें फरमाया गया وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ ये उस वक्त का वाकया है जब दारुल नदवा एक इलाका है वहाँ पर लोग बैठकर ये मशवरे कर रहे थे कि इस हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो लोग मायल हो रहे हैं और जो हिजरत का सिलसिला चल पड़ा है और मदीने में मुसलमान एक नए कुव्वत के तौर पर उभर रहे हैं, इसको कैसे ख़त्म कर दिया जाए। किसी ने कहा कि ये इनका जो सरगना है इन्हीं को ख़त्म करें, इनका जो लीडर है इसी को ख़त्म करें। तो मशवरा कर रहे थे लोग कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करें, नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। कोई कह रहा था कि आपको जिला वतन करें, कोई कह रहा था कि आपको कैद करें। तो कुरान मजीद में इस वाक़े का जिक्र करते हुए फरमाया कि ज़रा उस वक्त को याद करो, वही अंकुर बिकल्लज़ीन कफ़रू, जब अहले कुफ़ार ये मंसूबा बना रहे थे लियुस्बितू का यक्तुलू का यख़रिजू, कि आपको जिला वतन करें या आपको कत्ल करें या आपको जो है कैद में मुब्तला करें, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वो यंकुरून व यंकुरुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के मंसूबा बना रहा था। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन मंसूबा बनाने वाला था। अल्लाह का मंसूबा क्या था? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करें और हिजरत के बाद एक इस्लामी मुमलिकत कायम हो जाए और फिर मक्का फतह हो जाए, तो ये तमाम अल्लाह का मंसूबा, इसकी तफसीलात नहीं। बाज़ मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल रहे थे उस वक्त जिस घर में सोए हुए थे वहाँ से निकल रहे थे और लोगों ने मुहासरा किया हुआ था आपके घर का, तो आपने अपने मुट्ठी में एक मुट्ठी पर मिट्टी उठाई और लोगों के ऊपर फेंक दिया और उनके दरमियान से आप निकले। और तारीख में कहा जाता है बाद में मुफस्सिरीन कहते हैं कि मिट्टी जिन लोगों पर भी पड़ी वो तमाम लोग जंग बदर में कत्ल कर दिए गए। तो इस तरह से वयंकुरून वयंकुरुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला भी मंसूबा बना रहा था और अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन मंसूबा बनाने वाला। इससे हमें क्या मालूम पड़ता है? इससे हमें मालूम पड़ता है कि इस्तेहज़ा करने वालों के लिए अल्लाह ही काफ़ी है और अल्लाह ही उनके लिए सही सजा देगा। और इसी तरह से अहले ईमान के ज़रिए से भी अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को सजा दिलाता है। और अहले ईमान के अंदर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह ने पैदा कर दी है, और अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि वरफ़अना लका ज़िक्रक, हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद कर लिया। आज देखिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जितना जिक्र है उस उतना जिक्र किसी और शख्सियतों का नहीं है। मसलन अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, कितने बार हमारे मौज़िन ऐलान करते हैं, और दुनिया भर में आप दुनिया के औकात को आप देख लीजिए, यानी हर आन दुनिया भर के औकात को आप देख लें, औकात में जो फ़र्क है, हर आन कई मौज़िन दुनिया भर के ये सदा बुलंद कर रहे हैं कि मोहम्मद अल्लाह तबारक व तआला के रसूल। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी का नाम मोहम्मद नहीं था, आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कितने लोगों के साथ जुड़ा हुआ, मोहम्मद नाम तो आम है। और इसी तरह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो औलाद नरीदा नहीं थी, लेकिन हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला के ज़रिए से जो औलाद पैदा हुई, उसके ज़रिए से जो ख़ानदान बनी, आज देखिए कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने ताल्लुक़ जोड़ने वाले, अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने आप को मंसूब करने वालों की एक बहुत बड़ी तादाद दुनिया में पाई जाती है। और मुसलमानों के दिलों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से बेइंतहा मोहब्बत पहले भी पाई जाती थी और आज भी पाई जाती है और इंशाअल्लाह आगे भी रहेगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला खुद हुक्म देता है कुल इन काना आबाउकुम, कहो कि तुम्हारे बाप, व अबनाउकुम और तुम्हारे बेटे, व इख्वानुकुम और तुम्हारे भाई,
وہ ازواج تم اور تمہارے ازواج وہ عشیرت تم اور تمہارے رشتہ دار وہ اموال میں ایک طرف تم وہاں اور وہ ماں جو تم کماتے ہو وہ تجارت تم تخشون کسادہ اور وہ تجارتیں اور آمدنی کے ذرائع جس کے ختم ہو جانے اور خسران کا تمہیں ڈر ہے وہ مساکن ترضونھا اور وہ مکانات جو تمہارے لیے نہایت ہی پسندیدہ ہے احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمرہ یہ تمام چیزیں جن سے محبتیں ہیں انسان کی فطری محبت ہوتی ہے باپ سے بیٹوں سے ازواج سے گھر سے آمدنی کے ذرائع سے وطن سے یہ تمام چیزوں سے محبت ہے لیکن ان سب سے زیادہ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ سے اور اللہ کے رسول سے اور اللہ کے راہ میں جدوجہد کرنے سے زیادہ ان تمام چیزوں کو تم محبوب قرار دیتے ہو تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے تو اللہ کا رسول ہمارے لیے سب سے زیادہ محبوب ترین ہے تو اسی لیے امت کے ذریعے سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں کی حفاظت فرماتا ہے اور اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ اسلامی شریعت اور اسلامی قوانین کے ذریعے سے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو توہین سے بچایا جاتا ہے آپ دیکھیے کہ توہین محمد کی سزا قتل مختلف موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تاریخوں میں ملتا ہے مثلاً آپ دیکھیے کہ فتح مکہ کے دوران حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا تصریح علیکم اليوم آج کسی سے انتقام نہیں لیا جائے کسی سے بھی انتقام نہیں لیا گیا مثلاً سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جھنڈا لیے ہوئے تھے اپنے ہاتھوں میں انہوں نے کہا کہ آج ہمسانہ لڑائی کا دن ہے ابو سفیان نے آ کر کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کے صحابی یہ کہہ رہے ہیں کہ آج لڑائی کا دن ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آج کسی سے انتقام نہیں لیا جائے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے ہم بہت ناراض ہیں ان باتوں سے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آج لڑائی کا دن ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الیوم یوم المرحمہ الیوم یعظ اللہ قریشا ویعظم اللہ الکعبہ آج لڑائی کا دن اور غمسان کا دن نہیں ہے بلکہ آج رحمت کا دن ہے آج وہ دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قریش کو بلندی عطا فرمائی اور کعبے کے مقام کو بلند کیا تو اس کے بعد آپ نے سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جھنڈا ان کے ہاتھ سے نکالا اور ان کے بیٹے قیس کو دیا اور کہا کہ آج مرحمت کا دن ہے ابو جہل کا بیٹا اکرمہ آیا ان کی بیوی کے جو ہے بیوی نے کہا کہ اکرمہ آپ سے